गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक। माय नेम इज़ अवनी मेहता और आई होप आप सभी अपने घर पे ठीक होंगे, सही सलामत होंगे। मैं यहाँ पे आपके साथ जुड़ी हूँ ताकि बच्चे कुछ नई एक्टिविटी अपने घर पे ट्राई कर सके मेरे साथ। मैं आज कराने वाले हूँ क्राफ्ट वर्क। मुझे उम्मीद है कि ये वाला क्राफ्ट बच्चे घर पे ज़रूर ट्राई करेंगे। और अगर आपको ये वाला आर्ट वर्क पसंद आता है तो प्लीज़ ज़रूर ये वाला आर्ट वर्क घर पे कीजिए बच्चों, और मुझे वीडियो और फोटोज़ भेजना, राइट। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ आज के क्राफ्ट वर्क में हमको कौन कौन सी चीज़ें चाहिए। तो सबसे पहले हमको चाहिए रेड कलर का ग्लिटर पेपर, सेकंड येलो क्राफ्ट पेपर, ओके। नाउ ग्लू और फेविकॉल, अगर आपके पास फेविस्टिक है तो वो भी चलेगा, ठीक है। सीजर, आपको छोटी वाली स्केल लेनी है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया वाइट पेपर, वाइट चार्ट पेपर लिया हुआ है, उसको मैंने रेक्टेंगल शेप में कट कर दिया है। येलो चार्ट पेपर जो है उसमें से मैंने 2 स्ट्रिप्स कट की हुई है। आपको इस तरह से 2 स्ट्रिप्स को कट करना है, ठीक है। एक वाइट स्ट्रिप और 2 येलो स्ट्रिप जो मैंने आप लोगों को अभी दिखाई, इस तरह से, ठीक है। ये 3 स्ट्रिप्स कट करने के बाद आपको येलो चार्ट पेपर में से अगेन 2 सर्कल कट करने हैं, ओके। 2 सर्कल, आपके पास किसी भी डब्बी का ढक्कन हो या कॉम्पास हो तो उसकी हेल्प से आप ये कट कर सकते हो। 2 सर्कल कट करने हैं और 2 ट्रायंगल शेप, 3 साइड सेम साइज में आपको बनाना है ट्रायंगल शेप, ओके। 2 ट्रायंगल शेप, 2 सर्कल शेप, 2 येलो स्ट्रिप्स, 1 वाइट स्ट्रिप, ओके। क्लियर? यहाँ तक हमारा क्लियर हो गया। अभी चलो एक्टिविटी शुरू करते हैं। इतना रेडी रखना बच्चों, ठीक है। आपको स्केच पेन्स भी साथ में लेके बैठना है बच्चों, ठीक है, ओके। तो बच्चों सबसे पहले मैंने यहाँ पे वाइट स्ट्रिप ली है, ठीक है। इसके ऊपर मैं ट्रायंगल शेप वाले स्ट्रिप को स्टिक करने वाली हूँ, ओके। यहाँ पे इसके ऊपर मैं इसको स्टिक करूँगी फेविकॉल की हेल्प से। और इसको धीरे से ऐसे प्रेस कर देना है ताकि अच्छे से स्टिक हो जाए, ओके। एक साइड मैंने इसको स्टिक कर दिया। नाउ आई एम टर्न दिस। नाउ सेकंड साइड, यहाँ पर भी सेम वैसे ही मैं ट्रायंगल शेप को स्टिक कर दूंगी। अगेन वापस मैं इसको ऐसे थोड़ा थोड़ा प्रेस करके उसको अच्छे से स्टिक कर दूंगी, लाइक दिस। देखो मैंने इस तरह से दोनों पार्ट को स्टिक कर दिया। नाउ ये जो सर्कल है उसको हम आगे स्टिक करेंगे यहाँ पे। यहाँ पे मैंने एक तरफ लगा दिया। नाउ सेकंड साइड स्प्रेड करके फिर दूसरे सर्कल को उसके ऊपर ऐसे लगा दो।
इस तरह से, ठीक है। देखो ये भी कुछ ऐसा लग रहा है। उसके साइज के हिसाब से वापस दूसरा ट्रायंगल शेप कट कर देंगे। Stick is big like this. Again फेविकॉल की हेल्प से मैं उसे चिपका दूंगी। उसको धीरे धीरे प्रेस करके स्टिक कर देना है। नाउ दूसरी साइड भी सेम वैसे ही। साथ में आपको एक हैंकी या टॉवल रखना है ताकि आप अपने हाथ गंदे होने से बचा सको, ठीक है। क्योंकि इसमें आपको बार बार हैंड वॉश करने बार बार नहीं उठ सकते ना, इसलिए आपको एक हैंकी अपने पास लेके बैठना है, ठीक है। ओके, अभी थोड़ी देर हम इसे सूखने देंगे। हमें यहाँ पे ये जो पट्टी थी मैंने स्टार्टिंग में आपको दिखाई थी, उसमें उसको एक पट्टी को इधर स्टिक करना है। थोड़ा आगे का पोर्शन ही सिर्फ आगे थोड़े में लगाना है, पूरी पट्टी को स्टिक नहीं करना है, सिर्फ इतना ही रखना है, ठीक है। देखो इस तरह से सिर्फ आगे का थोड़ा पोर्शन ही स्टिक करना है, बाकी का ऐसे ही छोड़ देना है। ओके, नाउ सेकंड साइड यहाँ पे थोड़ा लगाएंगे। ठीक है, फिर उसको स्टिक कर देंगे इस तरह से और फिर उसको सूखने देना है। ओके, वेट फॉर 2 minutes kids। ओके, नाउ ये स्टिक हो गया है। अभी मैं इस पे आइस ड्रॉ करूंगी। इस तरह से दोनों साइड। मैंने यहाँ पर मार्कर पेन ली हुई है, आप इसकी जगह पे स्केच पेन का यूज कर सकते हो, ठीक है। नाउ मैंने यहाँ पे ये जो स्ट्रिप थी उसको यहाँ से भी दोनों स्ट्रिप को स्टिक कर दिया है। अभी यहाँ पर हम उसके विंग्स बनाएंगे। सबसे पहले मैं इसको बॉर्डर दे देती हूँ, आपको भी पहले बॉर्डर दे देना है, ठीक है, ताकि इसका शेप हमको अच्छे से क्लियर हो। यहाँ पे आप पेरेंट्स की हेल्प ले सकते हो बच्चों, ठीक है। आपको जो शेप यहाँ पे यूज करना है कर सकते हो, ठीक है। इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है कि आप ऐसे ही करना है या ऐसे ही करना है, ठीक है। यहाँ पे हमने डिफरेंट
डिज़ाइन यूज़ किया हुआ है। ठीक है, सेम वैसे ही यहाँ पे भी सबसे पहले शेप दे दो फेस को। ठीक है, उसके बाद अभी कुछ ऐसा लग रहा है। ठीक है, इसको अगर आप पहले से ही बॉर्डर देना चाहो तो भी दे सकते हो, और लास्ट में देना है तो भी चलेगा। ठीक है, ऑलमोस्ट हमारा बोर्ड रेडी है। यहाँ पे आप अलग अलग बोर्ड ले सकते हो, जैसे पीकॉक ले लिया या पैरट ड्रॉ कर दिया, क्रॉ ड्रॉ कर दिया। आपको जो पसंद आता है वो आप ड्रॉ कर सकते हो। ठीक है, सेम प्रोसेस रहेगा। आपको ट्रायंगल शेप में, सर्कल शेप में, रेक्टेंगल शेप में कट करने हैं पेजेस, और सेम यही प्रोसेस में इसको बना देना है। तो ये इस तरह से लगेगा। अब अभी हम सिर्फ यहाँ पे स्ट्रिप्स लगाएंगे, उसके बाद हमारा वर्क फिनिश। यहाँ पे हमारे पास ये वाली जो स्ट्रिप्स है, उसी की हेल्प से हम उसकी पीछे के पोर्शन में हम इसको स्टिक करेंगे। ऐसे फोल्ड कर देना है। ठीक है, एम शेप बनाना है। एम शेप बनाना है। फिर यहाँ पे आपको ग्लू लगाना है। इसको आपको यहाँ पे स्टिक कर देना है। इस तरह से देखो, ऐसा लगेगा। ठीक है, सेम प्रोसेस दूसरी साइड। अगेन आपको स्ट्रिप को एम शेप में मोड़ना है और फिर उसे स्टिक कर देना है। इस तरह से मैंने इसे स्टिक कर दिया। ठीक है, अभी हम इसमें, अगर आपके पास क्रेयॉन्स अवेलेबल है, विक्स क्रेयॉन या पेंसिल कलर्स, ठीक है, तो वो भी आप कर सकते हो। सिर्फ थोड़ा शेडिंग देना है। ओके,
स्केच पेन से आपको कलर्स नहीं करने हैं, क्योंकि स्केच पेन से आप करने जाओगे तो आपका बोर्ड बिगड़ सकता है, ठीक है। शेडिंग स्केच पेन से नहीं करना है। शेडिंग करने के लिए आपको पेंसिल ही या तो फिर वैक्स क्रेयॉन ही यूज करना है, ठीक है। इस तरह से आपको सब में कर देना है शेडिंग। देखो कितना प्यारा लग रहा है ना। अब यहाँ पे थोड़ा थोड़ा हम कर देंगे ताकि ये भी थोड़ा कलरफुल लगे। इस तरह से थोड़ा थोड़ा शेडिंग कर देना है। नेक्स्ट साइड अभी जैसे वहां पे किया, is ready. Look at this. Wow, कितना प्यारा लग रहा है ना। आई होप आपको भी ये वाला बोर्ड पसंद आया होगा। अपने घर पे जरूर ट्राई करना, ठीक है। ये कितना क्यूट है ना। आप इसी तरह से पैरट भी ड्रॉ कर सकते हो, पैरट बना सकते हो, पिकॉक बना सकते हो, आपको जो वाला पसंद है। और ये वाला भी अगर आपको पसंद है तो आप ये भी बना सकते हो, है ना। आई होप आपको आज का ये क्राफ्ट पसंद आया होगा। ज़रूर ट्राई करना अपने घर पे। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। तब तक टेक केयर, बाय बाय, हैव अ नाइस डे, बाय।